आज मैं ऑनलाइन पर कुछ सामान देख रहा था, तभी मेरे नजर में एक कमाल का चीज आया। ऑनलाइन का सबसे सस्ता और सबसे चीप प्राइस कार, इसीलिए बिना देरी किए लेके आ गए अपने घर पे। चलो यार इसको खोल के देखते हैं। अरे देखा, फिर से भूल गए ना, जल्दी से लाइक कर दो। अरे भाई साहब, एक नहीं इतना सारा कार है, 40 रुपए में और क्या मिलेगा इससे ज्यादा। इसीलिए मैंने ठान लिया है कि इसको मैं रिमोट कंट्रोल बना के ही छोड़ूंगा। पहले तो इस कार का ऊंचा पुर्जा खोल लेता हूँ। ये देखो पूरा का पूरा गाड़ी का किडनी निकाल दिया। एक मजेदार बात बताता हूँ, नीचे सब्सक्राइब बटन को दबा दो, देखो रोज मजा आएगा। अभी गियर बॉक्स को पहले की तरह लगा के एक छोटा मोटर लेके यहाँ पे फेविक्विक से चिपका देता हूँ। 4 पहियों को लगाने के बाद ये है रिमोट कंट्रोल एंड रिसीवर, इसको यहाँ पे लगा के सोल्डरिंग कर देता हूँ। वाह यार क्या मस्त गाड़ी बनाया है मैंने।